सर्दी जुकाम से बचने के लिए ठंडे पानी का इस्तेमाल। क्या चेहरे पर नियमित रूप से पानी की बौछार इन्फेक्शन, खांसी, नाक बहना और गले के दर्द से बचा सकती है? ये दो लोग उसी को परख रहे हैं। सबसे पहले ये लोग अपनी लार का एक सैंपल देते हैं। हमारे थूक में एक एंटीबॉडी होती है जिसे इम्यून ग्लोब्यूलिन ए या आईजीए कहते हैं। पसीने और आंसू में भी आईजीए पाया जाता है और ये हमारे इम्यून सिस्टम में अहम भूमिका निभाता है। इसके बाद शुरू होती है थेरेपी। हर रोज कम से कम 3 बार वे अपने माथे व गालों पर ठंडा पानी डालते हैं। वे 1 हफ्ते तक ऐसा करते हैं। बहुत से वायरस सांस के द्वारा हमारे शरीर के अंदर जाते हैं। अगर शरीर की एंटीबॉडी उनसे लड़ने में नाकामयाब रहती है तो फिर वे नाक, गले और सांस नली की म्यूकस मेम्ब्रेन में अपना घर बना लेते हैं। वायरस इस झिल्ली को संक्रमित करे उससे पहले ही आईजीए इससे चिपक जाता है। लेकिन आईजीए तभी सही से काम कर पाता है जब शरीर में पर्याप्त रूप से श्वेत रक्त कणिकाएं या व्हाइट ब्लड सेल हो। टेस्ट में हिस्सा ले रहे लोग अपनी जीभ पर भी ब्रश करते हैं ताकि रक्त का प्रवाह बढ़ा सके। 1 हफ्ते बाद उनकी आईजी वैल्यू में 25% तक की वृद्धि देखी गई। ये महत्वपूर्ण है क्योंकि खासकर सर्दियों में वायरस शरीर में भोजन की नलियों के जरिए प्रवेश करते हैं और हमारे पास बहुत से वायरल रोगाणुओं से निपटने की दवाएं नहीं हैं। इसीलिए जरूरी है कि हमारा इम्यून सिस्टम मजबूत हो ताकि वह इन्फेक्शन को रोक सके। अच्छे रक्त प्रवाह के कारण म्यूकस मेम्ब्रेन का इम्यून सिस्टम मजबूत हो जाता है। ठंडे पानी से नसें सिकुड़ जाती हैं। इसके बाद वे फैलती है तो रक्त का प्रवाह बढ़ जाता है। नाक, गले और मुंह में जितना अच्छा रक्त का प्रवाह होगा उतने ही ज्यादा इम्यून कोशिकाएं और फैगोसाइट बनेंगे। हमारी स्टडी बताती है कि इम्यून सिस्टम को हाइड्रोथेरेपी और ठंडे पानी के इस्तेमाल से बेहतर बनाया जा सकता है। मुंह पर पानी डालते समय तापमान का ध्यान रखना बेहद जरूरी है। हाइड्रोथेरेपी में सीधा सा नियम है, पानी जितना ठंडा होगा थेरेपी उतने ही कम समय के लिए होगी। अगर आप बहुत ठंडा पानी इस्तेमाल कर रहे हैं तो सिर्फ 1 मिनट के लिए ही मुंह पर पानी डालें। लेकिन अगर पानी ज़्यादा ठंडा नहीं है, अगर पानी का तापमान 16 या 17 डिग्री है तो उसे चेहरे पर 2 से 3 मिनट तक डाला जा सकता है।